दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ द फंसी सैंडविच नृत्यों का ब्रेकफास्ट का बुफे टीमेट बुफे लगा हुआ है। एक बार चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यह है फन काउंटर। इसमें खाकरा है, टमाटो खाकरा है, भाखड़ा है और मसाला खाकरा है। ये सारे फरसान में आते हैं। उसके साथ में यहाँ पे टी, कॉफ़ी, साथ में नमकीन एंड बिस्किट्स हैं। और ये हम केटल में टी कॉफ़ी सर्विस करेंगे वहाँ पे टेबल्स पे। उसके बाद ये जूस काउंटर है जिसमें शेक, वाटरमेलन जूस फ्रेश और मिक्स फ्रूट जूस। और हमारे पास हम सर्व करते हैं लाइट में डोसा और मसाला उत्तपम। और ये डोसा काउंटर है। इसके बाद ये हेल्थी काउंटर है। इसमें बॉइल्ड वेजिटेबल्स हैं, स्प्राउट्स है, अपने कर्ड है, डिटॉक्स वाटर एंड कुकुम्बर जूस, बीटरूट जूस, अजवाइन वाटर, सारे हम सर्व करते हैं। ये है ब्रेड्स, वाइट ब्रेड्स, ब्राउन ब्रेड्स टोस्ट करके यहाँ पे आप ले सकते हो। ये भी चीज़ काउंटर है, अलॉन्ग विथ सारे केक्स और चीज़ प्लाटर भी। इसके बाद हम सब करते हैं नॉन वेज काउंटर में ऑमलेट हो गया, चिकन सॉसेज हो गया, वेफर्स हो गया, ये सब नॉन वेज काउंटर्स हैं। और ये आइए फूड्स काउंटर। फ्रूट्स काउंटर, इसमें 4 टाइप के फ्रूट्स हम सर्व करते हैं, पपाया, पाइनएप्पल, मैंगो और वाटरमेलन। साथ में मफिन्स है, मफिन से साथ में सर्व करते हैं। और ये है हमारा सीरियल्स काउंटर। इस काउंटर में हम मूसली, कॉर्नफ्लेक्स, चोको फ्लेक्स और ड्राई फ्रूट्स सारे हैं, कोल्ड मिल्क, हॉट मिल्क, ये सब साथ में आइए। बहुत अच्छा बुफे है, अल्टीमेट बुफे है। ओट्स और ब्लैक बीन्स ये आप देख सकते हैं। ये दलिया है, ये पोटैटो मैश पोटैटो एंड सौते वेजिटेबल्स। ये सेमिया खीर है, ये साबूदाना खिचड़ी है, ये साथ में सब चटनी और चिली भाजी है, पूरी है, ये पराठा है, पनीर पराठा, ये उपमा है, ये साउथ इंडियन चटनी पूरी वाइट एंड रेड, साथ में बड़ा है, सांभर है और इडली है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगा कि एक बार आइए और इन्जॉय करिए। ब्रेकफास्ट बहुत अच्छा अल्टीमेट बुफे है। इसका रेट हम चार्ज करते हैं 399 प्लस टैक्सेस। और रेस्टोरेंट का पूरा सेट है, यहाँ पर देंगे ब्रेकफास्ट। और यही है, एक बार आइए और इन्जॉय करिए। थैंक यू सो मच।